परिस्थितीचा आढावा परभणी शहरातील रेल्वे स्थानक परिसरात फायनान्स कंपनीच्या वाहन जप्तीवरून तुफान राडा झाला बुधवारी दुपारी चारच्या सुमारास फायनान्स कंपनीने थकीत हप्त्यांमुळे एक अॅक्टिवा सेज करण्याचा प्रयत्न केला यावेळी वाहनधारकाच्या नातेवाईकांनी विरोध केला आणि वाद उफाडला बासाबाचेनंतर हाणामारी आणि दगडफेक झाली ज्यात दहा रोड परिसरातील शेख अशफाक गंभीर जखमी झाला सध्या त्याच्यावर परभणीच्या शासकीय रुग्णालयात उपचार सुरू आहेत सामाजिक कार्यकर्त्यांनी या घटनांबाबत पोलीस अधीक्षकांकडे तक्रार दिली आहे तक्रारीनुसार फायनान्स कंपन्यांचे एजंट कोणतीही कायदेशीर नोटीस न देता दमदाटी आणि बळाचा वापर करून गाड्या उचलून देत आहेत त्यामुळे कर्जधारकांमध्ये भीतीचे वातावरण निर्माण झाले आहे या जप्त केलेल्या गाड्यांचा गैरवापर होण्याची शक्यता असल्याचेही कार्यकर्त्यांनी सांगितले या प्रकरणी कोतवाली पोलीस ठाण्यात एक तक्रार दाखल झाली आहे काही जप्त वाहनांतील रोख रक्कम व महत्वाची कागदपत्रेही गायब होत असल्याच्या तक्रारी आहेत विशेष म्हणजे एका गुंडाच्या मोबाईलच्या डीपीवर पोलीस खात्याचा लोगो आढळल्याने हे प्रकरण अधिक गंभीर बनले आहे त्यामुळे पोलिसांनी त्वरित कारवाई करावी अशी मागणी नागरिक व सामाजिक संघटनांकडून केली जात आहे मराठी रोडे मराठीसाठी प्रतिनिधी विशाल गायकवाड परभणी मेरा नाम सैयद अशफाक है मेरे बोने ने मुझे बुलाया था स्टेशन के मेट्रो है उनके सिकल कड़े गाड़ियाँ उठा के लेके आ रहे तो हम वहां पर गए उनको बात करने के लिए गए थे वहां वहाँ पर वो दादागिरी कर रहे थे तलवारा निकाल के बता रहे थे मार बोले बोलो गाड़ी कैसा लेकर जाते बताओ तुम ये जो बैंक वाले हैं जो ये लोग समाज को दे रहे गाड़ी सीज करने के लिए ये गलत है जिनको ना एजुकेशन है ना कुछ है इनको बगैर एजुकेशन का भी कर रहे हैं ये तो हमारा ये कहना है कि ये समाज को ना दे हाँ आज जो घटना हुई तो ये घटना का विषय कल से चालू है कल डेढ़ बजे गाड़ी लगाए थे स्कूटी वहाँ रेलवे स्टेशन एच डी एफ सी बैंक का फाइनेंस है उसके ऊपर और पूरे पैसे भरे वाले है उसके और कुछ बाकी भी होंगे तो ये उसका एक रूल रहता है कि भाई वो एक संबंधित पुलिस स्टेशन को एक लेटर देना और जिसके ऊपर फाइनेंस है जो जिसके नाम पर गाड़ी है उसको भी लेकर लेटर देना फिर ये अब एच डी एफ सी बैंक में भी बैंक एक भरोसे वाली बैंक रहती जो लोग पैसे डालते उसके पास निकालते और लोन लेते उससे कि भाई घर का घर दाड़ा शादी विदी ब्याह ये सब चलेगा तो अभी एच बी आई एच डी एफ सी बैंक ने भी अब गुंडे लोका रखे सरदार जी लोग ये सिकल करी जो लोग है ये गुंडे लोका सिंह नाम के ये गुंडे लोका किसकी भी गाड़ी पकड़ रहे पटेल रह दो हिंदू रह दो दवाखाने में जाने वाला रहने दो रस्ते पर दिखा कोई कहीं जा रहा शादी में उसकी गाड़ी रुका रहे पकड़ रहे उसको इंटरमेशन नहीं कुछ नहीं खेड़े पाड़े के लोग मार्केट कमेटी संचालक है और मेरे पास पूरे खेड़े के लोग आते अब बहुत तंग हो गए वाले इनसे लोगों से तो घड़ी घड़ी है ये घटना तो कब तीन बज तीन तीन के बोलते चार मिनट की घटना है चालीस मिनट की और पुलिस स्टेशन में जाने के बाद उन्होंने स्टेशन डायरी पे नोन करे मैं बोला था उनको एफ आर लो तो नहीं बोले एफ आर लेने की जरूरत नहीं उनको को नहीं बुलाएंगे फिर हमने ये वो मीट जमदार ने उसको साइकिल स्टैंड वाले को फोन लगाया रेलवे स्टेशन पे उसको बुलाए मैं तेरे पे गुना दाखिल कर रहा बोले वो गाड़ी ला के दे तो उन्हें फिर गाड़ी जमा करा और उन्हें स्टैंड वाले ने बोला हमको गाड़ी आगे बोले तुम्हारी तुम गाड़ी लेके जाओ तो हमने फिर भीड़ जमदार को पूछे भाई गाड़ी आगे तो उन्होंने बोला गाड़ी ले लो बोले जाके तो पुलिस वाले को पूछ के हम गाड़ी लेने गए वहाँ लेकिन लेने को जाने के बाद साइकिल स्टैंड वाले ने हमारे फ़ोटो लिया और हमारे पार पास बोला पावती दो मेरी स्टैंड की जो मैंने पावती दी आपको पावती दो हमने उसको पावती दिए फिर उन्हें हमको गाड़ी दिया गाड़ी देने के बाद वहाँ वो सब लोग आ गए सीजिंग वाले सिकल करी सीजिंग करने को सब आगे ले चल गाड़ी निकाल बोले इसके भाई निकाल बोले यार मैं क्या बात है बैंक देख लेंगे तुम कौन तुम्हारे पास आइडेंटिटी कार्ड है क्या तुमको बैंक के कर्मचारी है क्या तुम मैनेजर है क्या बैंक के मैंने बोले का हमारे तरफ है हम कुछ से नहीं कुछ किस्म को मानते नहीं बोले पकड़म पकड़ी हो गई क्या क्या तलवारा बलवार लेके आए हम साइकिल स्टैंड में छुपने करे फतराव करे फिर हमने भी हमारे बचाव के लिए हमने भी उनको फतरे पितरे मारे लेकिन तलवारा थे हम क्या करने वाले पाँच छः लोग वो बीस पच्चीस लोग थे अब इसमें कैसा रहता इसमें बैंक भी दोषी है बैंक ने ऐसे आदमी रखना ही नहीं बैंक के पास बैंक के लोग का कर्मचारी पेमेंट उठाते उनका काम रहता बैंक घर वालों को नोटिस देना जिसको आप उन्होंने फाइनेंस दिया या कर्जा दिया उसको नोटिस देना और कायदा इसका एक ऐसा है कि तुमने कोर्ट से ऑर्डर लाना ये गाड़ी हमको सीज करना है कोर्ट से ऑर्डर लाने के बाद तुमने एक पोलिटेशन को पत्र देना और एक गाड़ी मालक को पत्र देना और नई गाड़ी मालक मालाना हिंगी हिंगी कुमार से कुछ वादावादी करता है गाड़ी वाला तो व पोलीस स्टेशनकू पोलिसवाला लेखे जाणार गाडी सीज करणार हे उसका कायदा आहे दवाखान्यामध्ये आमचा भासा अडमेट आहे की आलता आमच्या संघ कायद्याला मावा म्हणून ते भेटला रेल्वे स्टेशनला तर माझ्या पाठीपाठीमागं आला आला तर त्याला काहीच कळालं नाही की ते दगडच मारायला लागले तर ते मारल्या मारल्यामध्ये मार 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 एका तलवार दाखवली त्याला आणि एकानं दगड मारले डोक्षक त्यामुळे त्यात गंभीर जखमी आहे त्याचा सी टी स्कॅन वगैरे झालेलं आहे आणि त्याचा आता सहा टाके पडलेले आहेत त्या आता काहीच नाही शासनानं याच्यामध्ये पुढाकार घेऊन एस पी साहेब संबंधित मोंढा पोलिटिशियनचे पी आय साहेब यांनी आम्हाला न्याय द्यावं हो, आणि जे गुंड वागणचे लोकं आहेत याला तुरंत त्याच्यावर कानुनी कारवाई करून त्याला अरेस्ट करावं हो, आणि आम्हाला न्याय द्यावं हो, समजा जी बँकनं जे अशा प्रवृत्तीचे माणसं ठेवलेत ते एच बी त्या एच डी बीच्या बँकच्या ज्या माणसानं हे कर्मचारी ठुलेत त्याच्यावर पहिले गुन्हा दाखल व्हायला पाहिजे त्यामुळे ती ती ही करू त्या सर्विसवाल्याची बँकवाल्याची हीच नाही ना त्यानं त्यानं काम करायचं राहतं तुम्ही भाड्याचे गुंड आणून तुम्ही जनतेला तंग करता बँक वाल्यावर वा पहिले गुन्हा दाखल व्हायला पाहिजे आणि बँक वाल्या जर गुन्हा दाखल नाही झाला तर मी पूर्व आंदोलन करीन आणि बसन बसंत आजच महाराष्ट्र टुडे ट्वेंटी फोर न्यूज ला सबस्क्राईब करा आणि सत्य परिस्थितीचा सविस्तर आढावा पहा